हेलो गाइस, नमस्कार। आज हम लाए हैं एक और वीडियो जिसमें हम बताएंगे कि जुक्की में क्रैंक शाफ्ट निकालते हैं, कैसे डालते हैं इसमें। तो पहले हम आपको दिखाएंगे कैसे क्रैंक शाफ्ट निकालते हैं। और इसमें हम लगाएंगे 4 गियर जो होती हैं, हमारी जो मेन गियर होती हैं 4 गाड़ियाँ, उसको लगाएंगे क्योंकि उसमें आवाज़ की प्रॉब्लम है। और इसका जो मेन कनेक्टिंग डोर होती है इसमें केम बंधे होते हैं, उसको भी नया लगाएंगे। तो पहले केम को बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद से आपको मैं केम को जैसे कि केम को बाहर निकाल लिया हमने, और ये देखिए केम बाहर निकल गया है और इसकी गियर भी निकल गई हैं। जो गियर है हमारा ये है 4 गाड़ियाँ, और ये है मेन कनेक्टिंग रोड जिससे हमारी पूरी मशीन चलती है। और ये मेन सॉकेट से बंधा हुआ और चाल सेट में भी फिट होता है। इससे हमारी चाल आगे पीछे होती है चाल सेट से। और ये है हमारी 4 जिसमें ये गियर बंधी होती हैं। शाफ्ट मेन शाफ्ट हो गया, और ऑयल पंप का शाफ्ट हो गया, और क्या बोलते हैं हुक सेटल का शाफ्ट हो गया। तो आप देख सकते हैं हमने चारों गियर को लगा दिया है और मेन कनेक्टिंग रोड को भी लगा दिया है, जो बिल्कुल फ्री चलना चाहिए और ज़्यादा टाइट नहीं चलना चाहिए, बिल्कुल फ्री चलना चाहिए। लेकिन नीचे भी लगा दिए हमने, 2 ऊपर है 2 नीचे हैं। ये एक हुक शटल का शाफ्ट है और एक ऑयल पंप का शाफ्ट है, तो हमने फिट कर दिया है। अब इसको रनिंग करके हम चेक करेंगे कि आवाज़ है कि नहीं है।